बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस वक्त सिरान वैली में मौजूद हूँ और आपको एक अहम पौधे की तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। अमूमन तौर पे ये जो पौधा है ये इसको क्लाइंबर कहते हैं और पाइनस स्पीसी के साथ ये इसकी अटैचमेंट है, ये क्लाइंब करता है। और ये जो है इसको हम हेडेरा हेलेक्स के नाम से जानते हैं। और ये हेडेरा हेलेक्स आमतौर पे आईवी के नाम से, इंग्लिश नाम है इसका आईवी, और बिल्डी आमतौर पे लोकल नेम के तौर पे हम जानते हैं। अगर आप मार्केट को सर्वे करें तो आईवी सिरप आपको मार्केट में अवेलेबल है जो कफ सिरप के तौर पे यूज़ होता है। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये इसका प्लांट का सिर्फ एक्सट्रैक्ट है वो मार्केट में अवेलेबल है और कफ सिरप के तौर पे यूज़ हो रहा है। लेकिन हमारे यहाँ बहुत सारी चीज़ों की, जिस तरह ये भी शामिल है, बहुतात भी है, या इवन जब हम कमर्शियल लेवल पे प्रोडक्ट डेवलपमेंट फेज़ पे जाएंगे तो डेफिनेटली हम कल्टीवेशन की तरफ भी जाएंगे। तो ये ऐसे पौधे जो कि हमारे इन्वायरमेंट में मौजूद हैं, इस लोकल टेरिटरी में मौजूद हैं, तो हम उनको ना सिर्फ ये कि आसानी से कल्टीवेट कर सकते हैं और उनसे फ़ायदे भी हासिल कर सकते हैं। तो बजाय कि फॉरेन कंट्रीज़ की कंपनीज़ यहाँ पर मार्केट करती हैं और बिज़नेस करती हैं, तो हम अपने लोगों को इस किस्म के पौधों को इस्तेमाल करके हम उनको इनके लिए एंटरप्रेन्योर कर सकते हैं।